असलकुम आज मैं आप लोगों को फ्राइड कलेजिए की रेसिपी देती हूँ जो कि बहुत ही आसानी से बन जाती है आपको मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताती हूँ तो आप लोग ट्राई कीजिए देख लें इन्ग्रीडियंट आप लोग टमाटर नीमू हरी मिर्च प्याज इसके अलावा सूखे अज्जा हैं हरी धनिया है, हरी मिर्च है सबसे पहले आपने एक दरमिया प्याज को जो है वो चॉप कर लेना है बारीक काट लें बारीक और उसको आपने गोल्डन करने के लिए रख छोड़ना है तेल में जो है वो आपने सूखे मसाला जार डालना है सबसे पहले तीस पात एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और बादियाने का एक फूल चार लौंग और चार इलायची छोटी इनको डालकर आपने तेल में जो है वो हल्का सा फ्राई करना है उसके बाद आपने वो आपने जो एक प्याज ली थी जिसको बारीक चॉप किया बारीक काट लें आप उसको बिरयानी की तरह गोल कर लें उसके बाद उसको आपने उस तेल में डालना है और तेल को अच्छे से फ्राई कर लेना है अब ये देखें ये चीज़ें फ्राई हो गई हैं और उसके बाद फिर आपने प्याज को अच्छे से मिक्स करके प्याज को गोल्डन होने तक तलना है अब इधर आते हैं हम अपने मसालों में इधर टमाटर को हम चॉप कर लेते हैं जब तक से प्याज गोल्डन हो रहा है तो टमाटरों को जो है वो जितना आप बारीक काट सकते हैं उतना आपने बारीक काटना है और मैंने इसमें एक ही टमाटर डाला है जो कि अगर छोटे साइज़ के टमाटर हैं तो दो अदद बनते हैं ये टमाटर ज़रा अच्छा मीडियम साइज़ का था तो और मैंने एक टमाटर लिया है। इसमें आपने दो अदद लीम के लेने दो हरी मिर्चें लेनी है चॉप करके डालनी है लीमू जो है ये आपने आखिर में इसको इसमें छिड़कने के लिए इस्तेमाल करना है जब आखिर में आपकी कलीजी तैयार हो जाएगी मैं अभी इसे काट के रख लेती हूँ हरी मिर्चों को भी बिल्कुल आपने बारीक बारीक आप जितना छोटा चॉप कर सकते हैं उतना चॉप करना है तो दो हरी मिर्चें हैं लंबी लंबी अगर आपके पास छोटी मिर्चें हैं तो आपने चार से अदद लेना है ये सूखे मसाले हैं मैंने ज़ीरा और सूखा धनिया और इसमें गोल लाल मिर्च जो है वो सूखी उसको पीस के भून लिया था और ये मैंने इसमें कसूरी मेथी दो टीस्पून रखी है और ये जो सूखे मसाले हैं मैंने ये भी दो टेबलस्पून लिया है इनको आपने अच्छे से सूखे मसालों में सूखा धनिया ज़ीरा दो टे, एक टेबल टे स्पून आपने सूखा धनिया लेना, लेना है एक टेबल स्पून ज़ीरा लेना है सूखा और उसके बाद उसमें आपने गोल वाली लाल मिर्च आपने चार अदद ले लेनी है इसको आपने अच्छे से भूनना है भूनने के बाद इसको आपने मोटा मोटा सा चॉप कर लेना है अब हम प्याज की तरफ आते हैं प्याज देखें गोल्डन होने पर है तो प्याज अब आपका अच्छे से गोल्डन हो जाएगा तो फिर आपने इसमें ये जो चॉप किए हुए बारीक टमाटर और हरी मिर्चें हैं इनको डालकर थोड़ा सा फ्राई करना है ये देखें प्याज गोल्डन हो गई है हमारी हमने इसमें जो है वो टमाटर और हरी मिर्च जो हमने चॉप करके रखी थी उसको डालकर मिक्स करना है अच्छे से तो जब टमाटर थोड़ा सा गल जाएगा और अपना पानी इसका जज्ब हो जाएगा फिर आपने इसमें एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है जिसमें कि लहसन और अदरक दोनों फिसे हुए हैं एक टीस्पून स्पून ऊँचा करके आप देख लें इसको भी डालकर आपने अच्छे से फ्राई करना है क्योंकि अदरक और लहसन की स्मेल जो है वो थोड़ा फ्राई करके भी ख़त्म करते हैं तो थोड़ी सी पक अगर आपने इसमें अभी कच्चे में डाल दिया तो कलेजी मज, मज़े की नहीं बनेगी तो आपने थोड़ा सा मसाले को अच्छे से भूनना है ताकि लहसुन अदरक की स्मेल ख़त्म हो जाए खाने में से अब इन मसालों पर आते हैं तो इसमें आप मैंने एक टी स्पून ज़ीरा हुआ लिया है और आप टी स्पून देख सकते हैं एक टी स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है और एक टी स्पून जो है आधी टी स्पून से भी कम जो है वो मैंने हल्दी ली है बहुत थोड़ी सी हल्दी ली है और फिर इसमें मैंने दो या तीन चुटकी के बराबर जो है वो आ, गरम मसाला पाउडर लिया है क्योंकि गर्म मसाला हमने साबित भी डाला हुआ है तो थोड़ा सा हमने डाला है जा, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे अब ये देख लें ये दो या तीन चुटकी के बराबर है। या आधी टी स्पून आप कह सकते हैं गर्म मसाला पाउडर अब यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा लहसुन अदरक फ्राई हो गया है टमाटर ने ने देखे तेल भी छोड़ दिया है तो फिर इसमें हम सूखा मसाला जार जो कि पिसे हुए हैं मिर्च जीरा हल्दी आधी टी स्पून और ये सब चीज़ें हम डालकर और थोड़ा सा गरम मसाला है आधी टी स्पून के करीबी ये सब डालकर जो है थोड़ा सा हम इसको भी फ्राई कर लेंगे ताकि मसालों से थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाए तो दो मिनट तीन मिनट इनको फ्राई कर लेने के बाद फिर जो है वो हम इसमें कलेजी जो कि एक गोट लेवर है बकरे एक बकरे की जो कलेजी होती है वो मैंने पूरी डालनी है इसमें उसी के लिहाज से मैंने मसाला तैयार किया है मसाला बहुत ज़्यादा नहीं होगा अगर आपको ज़्यादा मसाले वाली चाहिए तो आप दो टमाटर डाल लें मुझे चूँकि हल्के मसाले की चाहिए थी तो मैंने एक टमाटर डाला है तो ये भुनी सी फ्राई कलेजी बनेगी तो करेजी को जो है वो अब थोड़ी सी देर आपने उसको उसका कलर चेंज होने तक अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसका भी थोड़ा सा तेल छूटे और फ्राई हो जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो फिर हम इसमें दूसरे मसाले डालेंगे तो अभी आप इंतज़ार करें कि कलेजी जो है वो आपको एटलीस्ट थोड़ा टाइम लेगी फ्राई होकर कलर चेंज होने तक जो है वो टाइम लगेगा मैं आपको सारे स्टेप्स की सही से बता रही हूँ ये देखे मैंने आपने जो है वो इस अदरक का आधा पीस लेना है और इसको जो है वो बारीक बारीक सा लंबा लंबा सा काट लेना है इस तरीके से ठीक है जब तक तो से कलेजी का कलर चेंज हो रहा है वो कलेजी फ्राई हो रही है इस वाले अदरक की पीसेज जो हैं वो लंबे लंबे काट लेने हैं आपने तो आप इस आ, इसको लंबे लंबे अदरक को काट कर इसमें आप डालेंगे इस स्टेप पर तो इसमें थोड़ी सी खुशबू आएगी अदरक की और कलेजी की जो हीक है और उसका जो बिसानपन है उससे वो कम होगा अदरक डालने से साबित अदरक भी थोड़ी सी डाल लें आपने कलेजी को पैन में डालने के बाद 15 मिनट तक जी ही पकाना है 15 से बहुत ज़्यादा मैक्सिमम 15 मिनट में पका कर रेडी कर लेना है पंद्रह से 20 मिनट में आपकी कलेजी इस पैन में रेडी हो जाएगी दो टेबल स्पून जो है वो भर के आपने इसमें जो है वो योगर्ट भी डालनी है जब आपको दगे के कलेजी का कलर चेंज हो गया और अच्छे से फ्राई हो गई है ये देखें कलेजी ने तेल छोड़ दिया था तो मैंने एक साइड पर थोड़ी सी योगर्ट डाल के और उसको फेंट लेना है आपने आप भले से आप अलग से एक प्याले में डालकर फेंट के डाल सकते हैं ठीक है अब आपने इस स्टेज पे जो है वो देखें कलेजी भी थोड़ी फ्राई हो गई थी तो फिर आपने इसमें दही डालना है तो अब कलेजी जो है वो पानी जो दही का छूटेगा उसमें थोड़ी देर पकेगी इसमें भी ये मैंने आँच किसी भी टाइम पर बहुत हल्की नहीं रखी है मीडियम आँच पर पकाया है और ये देखें फिर मैंने इसमें अदरक की जो मैंने बनाए थे पतले पतले से वो भी मैंने डाल दिए हैं अब ये दही डालकर थोड़ा आपने पकाना है एटलीस्ट 10 मिनट और पकाएंगे आप तो आपकी जो है वो कलेजी रेडी होगी तो जब इससे पानी छूट जाएगा तेल पानी छूटेगा और उसके बाद फिर ये अब्ज़ॉर्व करेगा पानी कलेजी पूरी तो फिर ये जो है वो रेडी हो जाएगी फिर आपने इसमें जो है वो सूखे मसालों में जो भुनी हुई चीज़ें थी ये देखिए अभी भी पानी है कलेजी में तो जब ये थोड़ा सा भुनने की तरफ आने लगेगी तो फिर आपने इसमें मज़द सूखे मसाले भी डाल देने जिसमें कि कसूरी मेथी है और जो मैंने सूखी धनिया और जीरा और लाल मिर्च को भून के और उसको ग्राइंड करके जो रखा है मोटा सा मसाला वो डालना है आपने इसमें और कसूरी मेथी भी डालनी है ये देखिए थोड़ा सा आप उसको मैश कर लें कसूरी मेथी है ये तो दो टीस्पून के करीब जो है या टेबलस्पून ले लें वैसे दो टीस्पून सही रहेगा दो टीस्पून आपने कसूरी मेथी डालनी है और दो टेबलस्पून के करीब ये जो मैंने मसाले बनाए हैं ये आपने डालना है फिर आपने हरी धनिया से गार्निश करना है और इसको जो है वो थोड़ा सा तेल छूटने तक आपने इसको पकाना है आखिर में आपने इसमें थोड़ा सा नीमू भी छिड़क देना है इससे भी जो है वो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो जब आखिर में आपके आपको लगे कि रेडी हो गई है और थोड़ा सा तेल छोड़ दिया है कलेजी ने चारों तरफ से तो आपने बस इसमें लीमू डालना है और चूल्हा बंद कर देना है नमक मैंने अभी बिल्कुल भी नहीं डाला है नमक जब मैं सर्व करूँगी उससे मैं एक मिनट पहले जो है या जब सर्विंग का टाइम होगा उस वक्त उससे पहले मैं जो है नमक डालूंगी अदरवाइज़ कलेजी जो है वो सख्त हो जाती है नमक डालकर छोड़ देने से तो चलें आप लोग ट्राई कीजिएगा और अल्लाह करे कि आप लोगों की कलेजी बहुत अच्छी बने और आप लोग जो है वो ट्राई करके मुझे बताइएगा कि कैसी बनी है तो मज़ेदार फ्राइड कलेजी जो है वो रेडी है शुक्रिया